नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। गठिया की शिकायत के लिए जिनका ब्लड यूरा या यूरिक एसिड का स्तर सामान्य से ज़्यादा हो, उनके लिए गोखूर बहुत ही लाभदायक है। इसके लिए गोखूर, सोंठ, मेथी और अश्वगंधा को बराबर मात्रा में मिलाकर पाउडर बना लें और सुबह शाम इसका सेवन करें। इससे इन सब से मुक्ति मिलेगी और इसके बाद होने वाली गठिया की परेशानी व पैरों की सूजन में आराम मिलेगा। खांसी के लिए जिनको खांसी की शिकायत है, वे गोखूर, तुलसी की पत्ती, थोड़ी सोंठ को कूटकर सेवन करें, लाभ होगा। पथरी के लिए जिनको पथरी की शिकायत है या ऑपरेशन करवाने के बाद भी पथरी की परेशानी बनी रहती है, वे गोखूर के पाचांग को उबालकर उनके काढ़े का प्रायः सेवन करें। इससे पथरी निकल जाएगी और पुनः पथरी होने की संभावना भी खत्म हो जाएगी।